सांस फूलना बंद करें। ये घरेलू उपचार सांस फूलना या सांस ठीक से न ले पाना, एलर्जी, संक्रमण, सूजन, चोट या मेटाबॉलिक स्थितियों की वजह से हो सकता है। अक्सर सांस तब फूलती है जब मस्तिष्क के संकेत फेफड़ों को सांस की रफ्तार बढ़ाने का निर्देश देते हैं। फेफड़ों से संबंधित प्रणाली को प्रभावित करने वाली स्थितियों के कारण भी सांस की समस्या होती है। वहीं फेफड़ों और ब्रोंकाइल ट्यूब्स में सूजन होना सांस फूलने के आम कारण होते हैं। इसी तरह सिगरेट पीने या अन्य टॉक्सिन्स के कारण श्वसन क्षेत्र में लगी चोट की वजह से भी सांस लेने में दिक्कत पैदा हो सकती है। वहीं दिल की बीमारियों या खून में ऑक्सीजन का स्तर कम होने के कारण भी सांस फूलती है। दमा होता है बड़ा कारण। श्वास नलिकाएं फेफड़े से हवा को अंदर व बाहर करती हैं। दमा होने पर इन नलिकाओं के अंदर की दीवार में सूजन हो जाती है। यह सूजन नलिकाओं को बेहद संवेदनशील बना देता है और किसी भी संवेदनशील चीज के स्पर्श से यह तीखी प्रतिक्रिया करता है। जब नलिकाएं प्रतिक्रिया करती हैं तो उनमें संकुचन होता है और फेफड़े में हवा की कम मात्रा जाती है और सांस फूलने लगती है। एसिड बनाने वाले पदार्थ न लें। सांस फूलने की समस्या होने पर आहार में कार्बोहाइड्रेट, चिकनाई एवं प्रोटीन जैसे एसिड बनाने वाले पदार्थ सीमित मात्रा में लें और ताजे फल, हरी सब्जियां तथा अंकुरित चने जैसे क्षारीय खाद्य पदार्थों का भरपूर मात्रा में सेवन करें। गर्म जगह में जाएं। ठंडी जगह में सांस फूले तो गर्म जगह पर चले जाएं, जहां पर एसी या कूलर ना हो। इसके अलावा गर्म शॉवर ले सकते हैं, इससे आपको राहत मिलेगी। साथ ही जब भी आपकी सांस फूलने लगे तो भीड़ भाड़ और धूल भरी जगह छोड़ दें और किसी खुली जगह पर चले जाएं। शहद एक बेहद आम घरेलू उपचार है जो अस्थमा के इलाज के लिए भी प्रयोग किया जाता है। अस्थमा अटैक आने पर शहद वाले पानी से भाप लेने पर जल्द ही समस्या से राहत मिलती है। इसके अलावा दिन में 3 बार 1 गिलास पानी के साथ शहद मिलाकर पीने से बीमारी में आराम मिलता है। शहद बलगम को भी ठीक करता है जो अस्थमा व सांस की परेशानी पैदा करता है। अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हाशमी वर्ल्ड चैनल और हाँ बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि आप हाशमी वर्ल्ड हेल्थ केयर चैनल की कोई भी वीडियो मिस न कर पाएं।